Hello and welcome to the Ministry of Social Science. My name is Vivek Pandya and today we are going to continue with the class 10 geography's first chapter, resources and development. So until now we have discussed the meaning of resource. Now you need to understand this, that whenever you write an answer about resources, you need to mention these three terms along with the definition, that everything which is technologically accessible, economically feasible and culturally acceptable is termed as a resource. I've seen many people who are still not using this. Then the interdependent relationship, even in this question, you need to read this entire topic from the textbook and you have to draw this diagram in your answer sheets for this answer. It's a very important diagram. See, in geography, whenever you explain using a pictorial thing, it attracts eyeballs and gives you marks. Then the classification of resources, then the national and international, very important topic. Then the classification of resources on the basis of status of development. This is a confusional part, but still I think we have covered it. You can watch it in the previous videos and I hope you have gone through it. I want you all to please subscribe the channel, share this videos with as many people as you can, and please continue watching all the videos. So now let's begin with today's topic. And I also hope that you all would have finished the home assignment too. So today's topic, it starts with the land resources. We talked about resources in detail. We classified all the resources, but now we are going to focus on the resources. This entire journey of class 10 geography is about all these resources of India. So it starts from the land. So in the first chapter, you are going to understand how the land resources of India are. Then in the second chapter, which has been now it has been cancelled by the CBSE, but if you are at home and if you feel like studying, you can anyways read about it. So it's about the natural heritage of India, the wildlife and the plants or the forest which are found in India. Then the third chapter, it's about the water resources. Now using the water resources and the land resources, the fourth chapter becomes your agriculture. So, because it is the primary sector activity, so entire geography is dependent, entire economy is dependent on that sector. And your agriculture will be dependent on your land resources, the pattern of land resources. Then the next chapter goes on, it's about the minerals. Now again, if you are looking to find out minerals from India, you need to understand what kind of land India has. So this is a very important, a crucial topic to understand the entire geography of this year. Then the next chapter after the mineral resources is the industrialization. I mean the industries of India, the manufacturing industries of India. So again, those manufacturing industries would be located at certain places, certain geographies where it will have a typical type of land. So land resources is something on which we are going to perform our entire economic activities. All the economic activities of any country are performed on this resource, the land resource. So it gives you all the natural vegetation, the wildlife, human life, economic activities, transport and communication. Everything is dependent on the land. So understanding that land is an asset of a very important magnitude, and we need to use this available land for various purposes with some careful planning. Now in the previous video, we learned about the planning process. Planning is really, really important. And for planning, first we need to survey what type of land we have. First we need to identify what type of land do we have. So India has variety of relief features. We have everything, the plains, the plateaus and the mountains. And all these important geographical features, the topographical features of India have certain percentages. So if you look at the map of India, and if we divide the entire map of India in these three parts, so how much percentage does India have on plains? How much percentage does India have on plateaus? And what percentage does India have for mountains? So for mountains, India has 27% of mountains in the entire geographical land. Then we have 30% plateaus and the rest, which becomes 43%. That is the total plains which are located in India. Okay. So this is the entire division of all the physical features. We have 43% plains, the plateaus is 30% and the mountains are 27%. Now I have yahan pe fir se janbujh ke mention nahi kiya ki kitna percentage hai. I want you to all to read this, also read this from your textbooks.
So now we have understood what type of land do we have in India, the topographical features of India. Then we move on to the next segment, which is the land utilization. So what is this? आपको लैंड के बारे में पता है, यू हैव दिस मच टाइप ऑफ लैंड. अभी हमको ये देखना है कि इन इंडिया हम लोग लैंड को यूज़ कौन से पर्पजेज़ के लिए करते हैं. सो द फर्स्ट पार्ट इज़ फॉरेस्ट. सो मेनी मेनी पार्ट ऑफ मोस्ट ऑफ द पार्ट्स ऑफ इंडिया आप देखो वहाँ पे फॉरेस्ट मिलेगा आपको सम परसेंटेज. आप 100% में से आप डिवाइड कर सकते हो 20% और मे बी 15 और 18%, दैट मच एरिया वुड बी कवर्ड बाई फॉरेस्ट. फिर एक ऐसे एरिया होता है विच इज़ नॉट अवेलेबल, विच इज़ नेवर अवेलेबल फॉर कल्टिवेशन. सो दिस बिकम्स अ सेकेंड सेगमेंट. फर्स्ट सेगमेंट इज़ द फॉरेस्ट लैंड, सेकेंड सेगमेंट बिकम्स अ एरिया विच इज़ नॉट अवेलेबल फॉर कल्टिवेशन. सो दैट इज़ द बैरन एंड द वेस्ट लैंड. ये एक ऐसा वेस्ट लैंड होता है कि जो रॉकी सरफेस होता है, वहाँ पे पड़ा होता है सब कुछ और उस पर हम लोग एग्रीकल्चर या कुछ भी प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं कर सकते. देन देर आर अदर नॉन एग्रीकल्चरल यूजेस लाइक द वेयर वी आर लिविंग, हमारा जो घर होता है या फिर हमारे जो रोड्स होते हैं, फैक्ट्रीज होती है, ऑल दीज थिंग्स. यहाँ पे भी कोई कल्टिवेशन कभी होने वाला नहीं है. ओके, सो हेयर ऑल्सो दिस लैंड इज़ समथिंग विच वोंट बी अवेलेबल फॉर कल्टिवेशन. पहला पार्ट था फॉरेस्ट, अगेन वहाँ पे कल्टिवेशन होगा नहीं. बैरन एंड वेस्ट लैंड कल्टिवेशन अगर वहाँ पे करोगे भी तो भी वो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा. देन नॉन एग्रीकल्चरल यूज़ लाइक द बिल्डिंग्स, द रोड्स, फैक्ट्रीज. उसको आगे जाके हम लोग देखते हैं अदर अनकल्टिवेटेड लैंड. अदर अनकल्टिवेटेड लैंड मतलब कि वहाँ पे अगर कुछ कुछ ग्रो मे भी हो भी सकता है, बट वहाँ दोज लैंड्स आर परमानेंट पेस्चर लैंड्स, ग्रेजिंग लैंड है. हमारे कंट्री के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो जिनके पास दे हैव दिस ह्यूज कैटल फार्म्स, भेड़ बकरियाँ बहुत सारे होते हैं. एंड पेस्चर लैंड्स इंडिया के अंदर इट इज़ बीन अ हिस्टोरिक ट्रेंड. वो सदियों से यहाँ पे इंडिया के अंदर पेस्चर लैंड पेस्चर्स घूमते रहते हैं. सो दिस मेनी पार्ट्स ऑफ द लैंड आर डेडिकेटेड सोनली फॉर ग्रेजिंग एंड पेस्चर पर्पजेस. फिर दूसरा एक चीज़ होता है कि समटाइम्स द लैंड इज अंडर मिसेलिनियस ट्री क्रॉप्स. जैसे हम लोग हाईवेज पे देखते हैं, हाईवेज के बीच में कभी कभी डिवाइडर जो होता है ना, डिवाइडर के ऊपर देर इज, वहाँ पे भी हम लोग ग्रो करवाते हैं जहाँ पे ट्रीज ग्रो होते हैं. सो ट्री ग्रूव्स वहाँ पे ग्रो होके रहते हैं, बट इसको हम लोग जो एग्रीकल्चरल जो एरिया होता है उसमें हम लोग इंक्लूड नहीं कर सकते. देन देर इज अनदर पार्ट विच इज़ नोन एज द कल्चरेबल वेस्ट लैंड. दिस इज़ एन एग्रीकल्चरल, एक ऐसा एक लैंड होता है कि जिसको हम लोग ने पिछले 5 साल के अंदर, आई मीन 5 एग्रीकल्चरल ईयर्स के अंदर हम लोग ने इसके ऊपर कोई कल्टिवेशन नहीं किया है. दिस इज़ अ लैंड विच इज़ बीन लेफ्ट अनकल्टिवेटेड फॉर मोर देन 5 ईयर्स. इट इज़ टर्म्ड एज कल्चरेबल वेस्ट लैंड. देन देर इज अनदर पार्ट विच इज़ कॉल्ड फेलो लैंड. फेलो लैंड जो होता है, देखो फेलो लैंड दो तरह के होते हैं, वन इज़ करंट फेलो लैंड एंड दी दूसरा होता है जो कि होता है अदर देन करंट फेलो लैंड. अब ये जो तीनों जो चीज़ है, कल्चरेबल वेस्ट लैंड, फेलो लैंड, ये काफ़ी कनेक्टेड है. लेट सी हाउ. सो द करंट फेलो लैंड इज़ अ लैंड जिसके ऊपर हम लोग ने कल्टिवेशन नहीं किया है फॉर मे बी वन और लेस देन वन एग्रीकल्चरल ईयर. एक या एक से कम साल तक अगर हम लोग ने कल्टिवेशन नहीं किया, इट बिकम्स करंट फेलो, करंटली वो फेलो लैंड. फिर होता है अदर देन करंट फेलो. अदर देन करंट फेलो होता है कि जो 1 से 5 साल के बीच में होता है. एंड इफ दैट लैंड इज लेफ्ट अनकल्टिवेटेड फॉर मोर देन 5 ईयर्स, इट बिकम्स कल्चरेबल वेस्ट लैंड. सो फर्स्ट आता है फेलो लैंड, सॉरी फर्स्ट आता है करंट फेलो लैंड, फिर आता है अदर देन करंट फेलो, और फिर आएगा ये कल्चरेबल वेस्ट लैंड. देन देर इज अनदर सेगमेंट विच इज़ नोन एज द नेट जोन एरिया. अब नेट जोन एरिया हमारे कंट्री के अंदर वो एरिया है जहाँ पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस होता है. ठीक है, सपोज करो कि वी सॉ इन दिस पाई चार्ट दैट हमारे कंट्री में 43% प्लेन्स है. एंड लेट्स अज्यूम कि 43% में से मे बी हम लोग 30% एरिया पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते हैं. ओके, सो दैट बिकम्स योर नेट जोन एरिया. बट एक और कंसेप्ट होता है वहाँ पे, द ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया. ना ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया इस एक ऐसा एरिया होता है कि जहाँ पे हम लोग चीज़ों को ऐड करेंगे, एरिया को ऐड करेंगे. कैसे ऐड करेंगे? बहुत बार हमारे कंट्री में ऐसा होता है कि बिकॉज ऑफ द जियोग्राफिकल लोकेशन एंड द अवेलेबल रिसोर्सेज, हम लोग एक साल में मोर देन मल्टीपल टाइम्स हम लोग वहाँ पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते हैं. सो द एरिया सोन मोर देन वंस इन अ एग्रीकल्चर ईयर इज टर्म्ड एज द ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया. ओके, उसके साथ हम लोग हमारा जो नेट जोन एरिया जो होगा उसको ऐड करेंगे. सो नेट जोन एरिया अगर 30% था, तो 30% में से हम लोग 10% एरिया के ऊपर दो बार एग्रीकल्चर करते हैं, आई मीन दो बार हम लोग क्रॉप्स ग्रो करते हैं, तो वो एरिया को हम लोग ऐड करेंगे. सो एक्चुअली हमारा ग्रॉस क्रॉप एरिया बन जाएगा 40%.
30% नेट जोन एरिया और प्लस 10% जो वहाँ पे दूसरी बार हो रहा है क्योंकि वहाँ पे मल्टीपल टाइम्स वहाँ पे क्रॉपिंग हो रहा है. ओके सो इट बिकम्स योर ग्रॉस क्रॉप एरिया. आई होप दिस इज क्लियर. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन मेंशन इट इन द कमेंट सेक्शन. एंड दिस इज द लैंड यूज पैटर्न ऑफ इंडिया. इसके अंदर बहुत सारे ट्रेंड्स हैं. वील डिस्कस अबाउट इट. फर्स्ट लेट्स लुक एट दिस द लैंड यूज पैटर्न इन इंडिया. तो लैंड यूज पैटर्न आपने देखा कि लैंड को हम लोग अलग अलग चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं. कोई फॉरेस्ट लैंड होता है, कहीं पे एग्रीकल्चर नहीं प्रैक्टिस होता, फेलो लैंड होता है, अदर देन करंट फेलो लैंड है, अनकल्टिवेटेड लैंड है. सो ये सब कुछ डिटरमाइन कैसे होता है? व्हाट आर द फैक्टर्स विच डिसाइड कि लैंड का यूज़ कैसे होगा? सो द लैंड यूटिलाइजेशन फैक्टर्स आर डिटरमाइंड बाय टू टाइप्स ऑफ फैक्टर्स. एक होता है फिजिकल फैक्टर्स एंड द अदर्स आर ह्यूमन फैक्टर्स. सो व्हाट आर द फिजिकल फैक्टर्स? फिजिकल फैक्टर्स जैसे वहाँ का टोपोग्राफी कैसा है, इज द एरिया वहाँ पे लैंड है, आई मीन द प्लेन्स है, प्लेटू है, माउंटेन है, क्या है उधर. सेकेंड पार्ट विच बिकम्स इंपॉर्टेंट इज द क्लाइमेट ऑफ दैट एरिया. वहाँ पे क्लाइमेट कैसा है? इज इट अ ड्राई क्लाइमेट रीजन? अगर आप थार डेजर्ट के अराउंड कहीं पे रहते हो, मे बी इट्स अ प्लेन. थार डेजर्ट इज कम्प्लीटली प्लेन, लेकिन वो प्लेन्स के ऊपर वहाँ पे क्लाइमेट ऐसा है कि वहाँ पे आप एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे. सो योर लैंड यूज पैटर्न विल बी डिसाइडेड बाय योर क्लाइमेट अगेन. फिर आता है थर्ड टाइप, द सॉइल टाइप. क्लाइमेट अच्छा है, आपका टोपोग्राफी अच्छा है, लेकिन मे बी योर सॉइल टाइप इज नॉट, योर सॉइल डज नॉट हैव एडिक्वेट न्यूट्रिएंट्स टू ग्रो सर्टेन टाइप ऑफ क्रॉप्स. तो या फिर सर्टेन टाइप ऑफ थिंग्स वहाँ पे ग्रो नहीं हो सकती. या फिर सपोज करो लैंड यूज़ के ऊपर डिसाइड करते हैं सॉइल टाइप. कहीं पे ऐसा सॉइल होता है कि विच इज़ जो जो कि बहुत ही स्पंजी होता है. अब इसके ऊपर मैं रेलवे ट्रैक्स नहीं एस्टैब्लिश कर सकता. ओके टू एस्टैब्लिश रेलवे ट्रैक्स मुझे थोड़ा फर्म सा सॉइल का होल्ड जो होता है वो थोड़ा फर्म चाहिए. अगर आप एकदम सोपी टाइप लैंड होगा, ठीक है, तो वहाँ पे रेलवे ट्रैक्स को एस्टैब्लिश करना इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सो अगेन, या फिर अगर आप माउंटेन टेरेन पे जा रहे हो तो वहाँ पे आप कुछ भी आप वहाँ पे रेलवे ट्रैक्स नहीं एस्टैब्लिश कर सकते. इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सो अगेन, आप लैंड का यूज़ किस तरह से डिसाइड करोगे वो आपकी टोपोग्राफी, आपके क्लाइमेट और आपके सॉइल टाइप पे से डिसाइड होगा. अदर फैक्टर्स आर द ह्यूमन फैक्टर्स. पॉपुलेशन डेंसिटी कैसा है? इफ़ पीपल आर लिविंग इन क्लस्टर्स, आप न्यू दिल्ली जैसी जगह पे अगर आप रहते हो जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर अगर 1700-1800 लोग रहते हैं तो वहाँ पे एग्रीकल्चर करना पॉसिबल नहीं होगा. ओके, इट इज़ गोइंग टू बी हाईली अर्बनाइज्ड एरिया. तो उसका लैंड यूज़ विल बी डिसाइडेड अपॉन दैट काइंड ऑफ पॉपुलेशन डेंसिटी. देन द टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज़. आपके पास टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी अगर होगा तो आप वहाँ पे कुछ पर्टिकुलर टाइप का एक्टिविटी कर पाओगे. ठीक है, लेट्स से माइनिंग और एनीथिंग. आपकी टेक्नोलॉजिकल एबिलिटी के ऊपर भी आपका एक लैंड यूज़ का पैटर्न डिसाइड होता है. देन दी अदर पार्ट इज़ द कल्चर एंड द ट्रेडिशन. अगर कहीं पे कोई जगह का कल्चर एक पर्टिकुलर टाइप का है कि उनको एक लैंड का यूज़ कुछ इन सर्टेन मैनर अगर उनको करना है तो उनके कल्चर और ट्रेडिशन के ऊपर भी वो अफेक्ट होता है. तो दीज आर द फैक्टर्स जो डिसाइड करते हैं कि हमारे कंट्री में लैंड कैसा है. ठीक है, एंड बेस्ड ऑन दैट इन अवर कंट्री दिस इज़ बीन अ ट्रेंड कि लैंड यूज़ कैसा होता है हमारे कंट्री में. फर्स्ट जस्ट अंडरस्टैंड, हमारा जो कंट्री का जो जियोग्राफिकल एरिया है इट्स अबाउट 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स. यू हैव रेड अबाउट दिस इन द प्रीवियस ईयर. लेकिन आउट ऑफ द 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स द लैंड यूज डेटा दैट वी हैव इज ओनली ऑफ द 93% ऑफ द टोटल जियोग्राफिकल एरिया. क्यों? क्योंकि बहुत सारा एरिया ऐसा है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर से हम लोग को वो एरिया कंप्लीटली मिल नहीं पाता. हम लोग वहाँ पे सर्वे कभी कम्प्लीटली फुल्ली हम लोग कर ही नहीं पाए. देन देर आर अदर एरियाज लाइक जम्मू एंड कश्मीर के अंदर विच हैव बीन ऑक्यूपाइड बाय पाकिस्तान एंड चाइना. सो इन जगहों को भी हम लोग कैसे हम लोग इनको भी सर्वे कैसे करेंगे? इट्स नॉट पॉसिबल. सो दिस इज़ अ ट्रेंड जो जनरल लैंड यूज़ का जो पैटर्न है फ्रॉम 1960 to 2014-15. दिस इज़ द लेटेस्ट डेटा और लेटेस्ट डेटा फ्रॉम योर बुक द डायरेक्टर ऑफ इकोनॉमिक्स एंड स्टेटिस्टिक्स द मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर हैज़ पब्लिश दिस डेटा. अब इसके अंदर अब देखो व्हाट इज़ द ट्रेंड. देखो यहाँ पे फॉरेस्ट का एरिया था अराउंड 18% एंड हियर इट हैज़ बिकम 23%. देन द बैरन एंड वेस्ट लैंड, बैरन एंड अनकल्चरेबल वेस्ट लैंड इट वॉज 18%. उसको हम लोग ने यहाँ पे ठीक किया एंड इट हैज़ बिकम 5%. एरिया अंडर नॉन एग्रीकल्चरल यूज़. नॉन एग्रीकल्चरल यूज़ के अंदर ऑब्वियसली वो एरिया बढ़ने वाला है बिकॉज वी हैव बीन कंस्ट्रक्टिंग मोर टाइप ऑफ रोड्स. तो यहाँ पे 4.95%, यहाँ पे 8.7%. परमानेंट पेस्चर एंड ग्रेजिंग लैंड्स 4.71% टू 3.3%. देन एरिया अंडर मिसलिनियस ट्री क्रॉप्स, ये एरिया है पहले कभी था 1.50%, अभी है वो एरिया अराउंड 1%. देन देर इज़ कल्चरेबल वेस्ट लैंड 6.23 to 4%. सो वी हैव रिड्यूस द एरिया विच वॉज अंडर कल्चरेबल वेस्ट लैंड. फिर फेलो एंड अदर करंट, अदर देन करंट फेलो
वो एरिया पहले 3.5% था, आज भी उतना ही है 3.6%। देन करंट फेलो लैंड 3.73% टू 4.9%। ठीक है, लेस देन वन एग्रीकल्चरल ईयर के अंदर हम लोग ने इतना इतनी जगहों के ऊपर एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं किया। देन द नेट सोन एरिया इट्स 46%, इट वॉज 46%, आज वो 45% के अराउंड है। सो बेसिकली वी दिस इज द लैंड यूज पैटर्न ऑफ इंडिया विच हैज चेंज्ड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। पर कंपेयर करो, समझो कि कौन सी जगह पे क्या कौन सी चीज़ इंक्रीज हुई है, कौन सी चीज़ डिक्रीज हुई है। फॉर एग्जाम्पल, द लैंड एंड द पेस्चर हैज़ डिक्रीज्ड। एंड हमारे कंट्री के अंदर इतना बड़ा कैटल का पॉपुलेशन है, तो क्या लगता है वो उनको, हम लोग कैसे, हम लोग खाना वाना कैसे खाते होंगे वो लोग, और इसका कॉन्सिक्वेंस क्या हो सकता है, जस्ट इमेजिन, उसके बारे में सोचो थोड़ा। राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन कि वॉट इज़ द करंट सिचुएशन ऑफ द पेस्चर लैंड एज कम्पेयर टू द 1960-61 डेटा। फिर जो करंट फेलो लैंड का जो जो हम लोग जो बात करते थे, ये ऐसी जगह होती है कि विच इज़ आइदर इन पुअर क्वालिटी या फिर उसका कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन इज़ वेरी हाई, एंड बिकॉज ऑफ दिस उसको हम लोग 2-3 साल में एक आध बार हम लोग शायद उस पर कुछ एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते। एंड इफ़ वी इंक्लूड दैट इन द नेट सोन एरिया, तो हमारा नेट सोन एरिया कैन बिकम अप टू 54%। फिर ये जो नेट सोन एरिया का जो परसेंटेज है ना, दैट इज़ ऑल्सो नॉट गोइंग टू रिमेन सेम। 46% मतलब कि ये हर स्टेट में इतना होगा, दैट इज़ नॉट पॉसिबल। इट वेरीज ग्रेटली फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। मतलब कि अगर आप पंजाब और हरियाणा जैसे स्टेट में चले जाओ, तो वहाँ पे मोर देन 80% एरिया होगा कि विच इज़ अंडर कल्टिवेशन, जो नेट सोन एरिया होगा। देन यू मूव टू द स्टेट्स लाइक लेट्स से अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, या फिर आप अंडमान निकोबार के आइलैंड्स में चले जाएंगे, तो मे बी वहाँ पे 10% जितना नेट सोन एरिया होगा। सो वॉट आर द रीजन्स फॉर दिस? तो वो रीज़न आपको फाइंड आउट करने हैं फ्रॉम द फैक्टर्स विच वी सॉ। ये जो फैक्टर्स जो थे, द फिजिकल फैक्टर्स एंड द ह्यूमन फैक्टर्स, इसी पे से डिटरमाइन होगा कि उन स्टेट्स में, कोई स्टेट्स के अंदर कहीं पे एग्रीकल्चर ज़्यादा क्यों हो रहा है और कोई जगह पे एग्रीकल्चर कम क्यों हो रहा है। तो मिनिमम और मैक्सिमम इज डिसाइडेड बेस्ड ऑन दिस। एंड रिमेंबर, यू डोंट नीड टू मेमोराइज दीज डेटा। ये डेटा को आपको बिल्कुल याद नहीं रखना है, ओके? इट इज़ जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, और इसका आपको स्टडी करना है कहीं पर अगर ज़्यादा हुआ है या कम हुआ है तो कैसे हुआ है। CBSE इज़ गोइंग टू आस्क यू क्वेश्चन बेस्ड ऑन दैट, नॉट बेस्ड ऑन डेटा, ओके? इट्स नॉट गोइंग टू बी, इट इज़ नेवर बीन डेटा सेंट्रिक। फिर हमारे कंट्री के अंदर एक इम्पॉर्टेंट सा एक लेजिस्लेशन आया था इन द ईयर 1952, विच इज़ नोन एज द नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी, जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसके अंदर ऐसा मेंशन किया था कि हमारे कंट्री का 33% एरिया शुड बी कवर्ड बाय फॉरेस्ट। एंड आज हमारे कंट्री का ओनली 23.3%, ऑलमोस्ट 24% इज एरिया, ओनली दैट मच एरिया इज अंडर द फॉरेस्ट, इज कवर्ड बाय फॉरेस्ट। तो दिस हैज़ टू बी चेंज्ड। और जो वेस्ट लैंड होता है, जैसे मैंने बोला कि रॉकी और एरिड रीजन या फिर डेजर्ट लैंड जो होता है, उसको हम लोग वेस्ट लैंड बोलते हैं, ओके? अब बात याद है कि अगर हम लोग कंटिन्यूस यूज़ ऑफ लैंड करते रहेंगे, और अगर इफ़ यू आर नॉट टेकिंग एनी अप्रोप्रिएट मेजर्स टू कंजर्व एंड टू मैनेज इट, तो उसका रिजल्ट हो सकता है लैंड डिग्रेडेशन। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय डिग्रेडेशन? लैंड का ग्रेड, दैट इज़ द क्वालिटी ऑफ लैंड, डिग्रेड्स। लैंड का क्वालिटी बुरा हो जाता है। लैंड का क्वालिटी जो अच्छा था कभी, वो जाके और ज़्यादा करप्ट हो जाएगा, बुरा हो जाएगा, ठीक है? द क्वालिटी डिग्रेडेशन इज़ नोन एज द लैंड डिग्रेडेशन। और एंड देर आर, हमारी जितनी भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ है, आप ऐसे बोल सकते हो कि 95% ऑफ द बेसिक ह्यूमन नीड्स, जैसे कि फूड, शेल्टर, क्लोथिंग, हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, एवरीथिंग इज़ ऑब्टेन फ्रॉम लैंड। एंड ह्यूमन एक्टिविटीज़ इन सेवरल वेज हैव ब्रॉट डिग्रेडेशन ऑफ लैंड, ठीक है? और हम लोग ने ये, बिकॉज ऑफ अस, द कॉज दैट ह्यूमन्स हैव इन्फ्लिक्टेड ऑन लैंड डिग्रेडेशन इज मैमथ। तो कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है? सो आप ऐसे इसको लिस्ट डाउन कर सकते हो। ओवर ग्रेजिंग करते हैं हम लोग, माइनिंग करते हैं, इरीगेशन होता है बहुत ज़्यादा, मिनरल प्रोसेसिंग जब इंडस्ट्रीज करती है तो उसकी वजह से होता है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंस जब हम लोग ऐसे ही छोड़ देते हैं लैंड के ऊपर। दिस इज़ वॉट, दीज आर द फ्यू रीजन्स जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है। नाउ सी, माइनिंग साइट्स पे क्या होता है, मेनी टाइम्स द माइनिंग साइट्स आर लेफ्ट अबेंडेंट आफ्टर द एक्सकेवेशन वर्क इज कम्प्लीट। तो इसके वजह से जो बड़े बड़े जो हीप ऑफ लैंड जो वहाँ पे जो क्रिएट हो जाता है, हीप ऑफ सॉइल, हीप ऑफ रॉक्स, उसके वजह से, ओवर बर्डनिंग की वजह से, उसके ट्रेसेस की वजह से वहाँ पे लैंड डिग्रेडेशन होता है। एंड दिस इज बीन विटनेस फ्रॉम इन द स्टेट्स लाइक झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, इन सब जगहों पे
लैंड डिग्रेडेशन होता है बिकॉज ऑफ माइनिंग, एंड समटाइम्स आपको इवन इसके वजह से डिफॉरेस्टेशन करना पड़ता है. सो डिफॉरेस्टेशन ऑल्सो लीड्स टू लैंड डिग्रेडेशन. देन देर आर अदर स्टेट्स लाइक गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, जहाँ पे ओवर ग्रेजिंग की वजह से होता है लैंड डिग्रेडेशन. देन देर आर अदर स्टेट्स लाइक पंजाब, हरियाणा, इन सब जगह पे ओवर इरीगेशन की वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है. नाउ ओवर ग्रेजिंग तो इट इज़ अंडरस्टूड, द सॉइल वो उसका इरोजन होगा, सो लैंड का डिग्रेडेशन होता है वहाँ पे, वो समझ में आता है. बट वाई डज ओवर इरीगेशन कॉज लैंड डिग्रेडेशन? नाउ सी, ओवर इरीगेशन के अंदर हम लोग लैंड के ऊपर बहुत सारा पानी छोड़ देते हैं, एंड वॉट हैपन्स इज बिकॉज ऑफ दैट एक्सेसिव वाटर, वो वाटर बहुत सारा जो एक्स्ट्रा होगा वो तो शायद ज़मीन के अंदर परकुलेट हो जाएगा. बट एवरी टाइम वाटर, पानी जो होता है ना उसके अंदर डिजॉल्व सॉल्ट हमेशा होते हैं ना. इफ द वाटर इज इवेपोरेटिंग या फिर पानी जो उसको वो परकुलेट होकर अगर अंदर भी जा रहा है तो क्या होगा, इट विल लीव द सॉल्ट ऑन द सर्फेस ऑफ द लैंड. तो सॉइल के ऊपर जो वहाँ पे सेलिनिटी जो होती है, अल्केलिनिटी जो होती है, वो बढ़ जाती है एंड इट डिग्रेड्स द एक्चुअल क्वालिटी ऑफ लैंड. तो दैट इज़ वन ऑफ द प्राइम रीजन्स कि उसकी वजह से पंजाब, हरियाणा जैसे स्टेट्स के अंदर आज लैंड डिग्रेडेशन का प्रॉब्लम इतना ज़्यादा है. देन देर इज अनदर पार्ट की मिनरल प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज. अब सिरामिक इंडस्ट्रीज होती है या फिर ग्राइंडिंग इंडस्ट्रीज जो होती है, जो लाइमस्टोन को ग्राइंड करते हैं, या फिर सीमेंट इंडस्ट्री होगी, तो वो लोग कैल्साइट और सोप स्टोन्स की जो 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 ह्यूज क्वांटिटी ऑफ डस्ट वो लोग जनरेट जो करते हैं, इट सेटल डाउन ऑन द सर्फेस ऑफ लैंड. और इससे क्या होता है, जो नेचुरल प्रोसेस जो होता है ऑफ इन्फिल्ट्रेशन ऑफ वाटर इन टू द सॉइल, वो बंद हो जाता है बिकॉज ऑफ द डस्ट पार्टिकल्स ऑन द सर्फेस ऑफ द लैंड. फिर इंडस्ट्रियल एफ्लुएंस, दैट इज अंडरस्टूड, जो वेस्ट जो होता है, इंडस्ट्रियल वेस्ट, इट कैन डिग्रेड द क्वालिटी ऑफ लैंड, नॉट जस्ट ऑफ लैंड. वो डिग्रेडेशन के वजह से वो जो चीज़ें जो होगी एफ्लुएंट, जब वो नीचे जाएंगे तो हमारा जो ग्राउंड वाटर जो होगा वो उसको भी, उसके अंदर भी पोल्यूशन क्रिएट करेगा. एंड दिस इज अ वन ऑफ द मेजर रीजन्स फॉर लैंड एंड वाटर, बोथ टाइप ऑफ पोल्यूशन. तो इसको कर्व करने के लिए, इसको रिड्यूस करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? तो देर आर, यहाँ पे जितने भी प्रॉब्लम्स जो हम लोग ने देखे कि लैंड डिग्रेडेशन जिसकी वजह से हो रहा था, फर्स्ट थिंग इज कि इन सबको कम करो, रिड्यूस दिस, मैनेज दिस, इस सबको बंद करो, तो आपका लैंड का जो कंजर्वेशन का जो पार्ट जो है या फिर डिग्रेडेशन का जो पेस जो है वो कम हो जाएगा. सो द फर्स्ट पार्ट इज एफॉरेस्टेशन, प्रॉपर मैनेजमेंट करो ग्रेजिंग का, आप प्रॉपर मैनेजमेंट करो, एक प्रॉपर एक बाउंड्री डिसाइड करो कि इतना ग्राउंड है उसके बीच में ही आपको ग्रेजिंग करना है, उसके बाहर नहीं करना है. देन यू कैन प्लांट शेल्टर बेल्ट्स ओवर ग्रेजिंग को कर्व करने के लिए. उसके बाहर आप बाउंड्री तो नहीं बना सकते तार की, सो वॉट यू कैन डू इज यू कैन क्रिएट अ शेल्टर बेल्ट, वहाँ पे ट्रीज आप प्लांट कर सकते हो और उनको वहाँ पे आप उस लैंड को, ओवर ग्रेजिंग एक्टिविटीज़ को आप स्टेबिलाइज कर सकते हो. सेम वे यू कैन ऑल्सो स्टेबिलाइज द सैंड ड्यून्स, उसके आसपास यू कैन ग्रो थॉर्नी बुशेस, जिससे आप लैंड डिग्रेडेशन का जो प्रैक्टिस जो होता है इन एरिड रीजन्स, इट कैन बी कर्व्ड. देन देर कैन बी प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट लैंड, यू कैन कंट्रोल द माइनिंग एक्टिविटीज़, प्रॉपर डिस्चार्ज एंड डिस्पोजल. साइंस इतना तरक्की कर चुका है तो उस साइंस को जब तक अप्लाई नहीं करोगे तब तक आपकी सोसाइटी का कैसे आपका भला होगा? दिस इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. आज हमारा अर्थ जिस हालत में है उसको ठीक करने के लिए वी नीड टू फोकस ऑन दिस एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स. सो द डिस्पोजल ऑफ इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स, वेस्ट आफ्टर ट्रीटमेंट कैन रिड्यूस लैंड एंड वाटर डिग्रेडेशन इन इंडस्ट्रियल एंड सब अर्बन एरियाज. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट टुडे. दिस इज द होम असाइनमेंट फॉर द डे. आई होप यू लाइक द लेसन. Please like this video, hit the subscribe button and share this video to as many people as you can. Thank you for watching the video.